ऐसा भी समय आएगा जब आगे बढ़ना कठिन होगा, पीछे जाना मुमकिन नहीं लगेगा और रुक जाना सबसे बड़ा खतरा होगा। यह वही समय होगा जब परिवर्तन होगा। अगर तुम आगे बढ़ते रहोगे निरंतर तो तुम्हें मंजिल कभी ना कभी मिल ही जाएगी। पीछे जाना गलत होगा और रुक जाओगे तो तुम्हारा कल तुमसे कभी नहीं मिल पाएगा। इसीलिए हिम्मत करो, कदम बढ़ाओ और आगे बढ़ते जाओ। आज नहीं तो कल मंजिल तुम्हें मिलेगी ही। भटके तो वो हैं जो घर से कभी निकले ही नहीं, है ना।